इयत्ता नववी विषय हिंदी द्वितीय सत्र परीक्षा सराव पेपर कृतीपत्रिका अवश्य पहा विद्यार्थी मित्रांनो या पेपर पॅटर्ननुसार पेपर असेल ऐंशी वेळ तीन तास व्हिडिओ आवडल्यास व्हिडिओला लाईक करा शेअर करा आणि जर सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा द्वितीय सत्र परीक्षा विषय हिंदी ऐंशी वेळ तीन तास विद्यार्थी मित्रांनो हा पेपर केवळ सरावासाठी दिला आहे विभाग एक गद्य प्रश्न एक निम्नलिखित पठित गद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए दिया गया परिचय से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए दिया गया ध्यान से पढ़िए क्रमांक दो एक विधानों के सामने सत्य असत्य लिखो दो उत्तर लिखिए क्रमांक तीन एक निम्नलिखित शब्दों के लिंग बदलो कृति क्रमांक दो निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए विरुद्धार्थी शब्द लिखिए कृतिक्रमांक चार स्वमत स्वस्थ शरीर के लिए स्वस्थ आहार की आवश्यकता इस विषय पर अपने विचार 25 से 30 शब्दों में लिखिए प्रश्न क्रमांक दो एक आकृति पूर्ण कीजिए कैनवास पर बनते हुए चित्र आगे दिया परिच्छेद पढ़कर दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए दिया गया परिच्छेद ध्यान से पढ़िए कृति क्रमांक दो सही शब्द चुनकर वाक्य फिर से लिखिए कृति क्रमांक तीन शब्द संपदा एक समान अर्थी शब्द लिखिए एक पुस्तक और दो मानव प्रश्न क्रमांक दो वचन पहचानिए एक कला दो इच्छाएं प्रश्न क्रमांक चार स्वमत कला में अभिरुचि होने से जीवन का आनंद बढ़ता है इस विषय पर अपने विचार लिखिए प्रश्न क्रमांक एक निम्नलिखित अपठित गद्यांश पढ़कर सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए दिया गया गद्यांश ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए प्रश्न क्रमांक दो एक शब्द में उत्तर लिखिए दिए गए प्रश्नों के एक शब्द में उत्तर लिखना आवश्यक है कृति क्रमांक दो स्वमत देश के विकास में शोध कार्य का महत्व इस विषय पर 25 से 30 शब्दों में अपना मत प्रकट कीजिए विभाग दो पद्य प्रश्न क्रमांक दो निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए आगे दी गई कविता ध्यान से पढ़िए और कृतिया पूर्ण कीजिए पावन जल स्नान करने वालों से नहीं पूछता दी गई कविता ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए पद्यांश में आए दो धर्मों के मजहब के नाम कृति क्रमांक दो ऐसा प्रश्न तैयार करो जिसका उत्तर निम्न शब्द हो उत्तर है जल प्रश्न तैयार करने आवश्यक है कृती क्रमांक तीन निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखो जैसे कि मजहब का पर्यायवाची शब्द और दोस्त का पर्यायवाची शब्द लिखना आवश्यक है कृती क्रमांक चार उपयुक्त पद्यांश के केन्ही चार पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए प्रश्न क्रमांक दो निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए दिया गया पद्यांश ध्यान से पढ़िए और कृतिया पूर्ण कीजिए कवि ने इन गुणों का वर्णन किया है कृति क्रमांक दो एक वाक्य में उत्तर लिखिए क्रमांक तीन निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए विभाग तीन पूरक पठन प्रश्न क्रमांक तीन निम्नलिखित गद्यांश पढ़कर दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए दिया गया गद्यांश ध्यान से पढ़िए और कृतिया पूर्ण कीजिए दिया गया गद्यांश ध्यान से पढ़िए और कृति क्रमांक दो पूर्ण कीजिए स्वमत अपना व्यक्तित्व समृद्ध करने के लिए अलग अलग भाषाओं का ज्ञान उपयुक्त होता है इस विषय पर अपने विचार लिखिए प्रश्न क्रमांक तीन आ निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए आगे दी गई कविता ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतिया पूर्ण कीजिए कविता में आए प्राकृतिक सौंदर्य के घटक दिया गया पद्यांश ध्यान से पढ़िए और दी गई कृतियाँ पूर्ण कीजिए दो स्वमत पर्वतीय सौंदर्य के बारे में अपने विचार लिखिए विभाग चार अध्ययन व्याकरण प्रश्न क्रमांक चार सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए एक निम्नलिखित वाक्य के अधोरेखांकित शब्द का शब्द भेद पहचान कर लिखिए दो निम्नलिखित अवयों में से किसी एक अव्यय का अर्थपूर्ण वाक्यों में प्रयोग कीजिए कृति क्रमांक तीन तालिका पूर्ण करो शब्द संधि विच्छेद और भेद प्रश्न क्रमांक चार निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक सहायक क्रिया पहचान कर उसका मूल रूप लिखिए प्रश्न क्रमांक पाँच निम्नलिखित क्रियाओं में से किसी एक क्रिया का प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखिए प्रश्न क्रमांक क्रमांक सात और प्रश्न क्रमांक आठ व्याकरण पर आधारित कृतियां ध्यान से लिखिए प्रश्न क्रमांक नौ प्रश्न क्रमांक दस और प्रश्न क्रमांक ग्यारह यह व्याकरण पर आधारित कृतियां ध्यान से पढ़िए और लिखिए विभाग पाँच रचना विभाग उपयोजित लेखन प्रश्न क्रमांक पाँच पत्र लेखन निम्नलिखित जानकारी के आधार पर पत्र लेखन कीजिए गद्य आकलन कर, प्रश्न क्रमांक दो निम्नलिखित गद्यांश पढ़कर प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर एक एक वाक्य में हो एक एक वाक्य में उत्तर हो इस प्रकार चार प्रश्न तैयार कीजिए प्रश्न क्रमांक पांच आ वृत्तांत लेखन एक अपनी पाठशाला में मनाए गए हिंदी दिवस समारोह का रोचक वृत्तांत लिखिए वृत्तांत में स्थल काल घटना का उल्लेख होना आवश्यक है अथवा कहानी लेखन निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन कीजिए तथा उसे उचित शीर्षक देकर कहानी में प्राप्त सीख लिखिए दिए गए मुद्दों के आधार पर कहानी लेखन करना आवश्यक है प्रश्न क्रमांक दो विज्ञापन लेखन निम्नलिखित जानकारी के आधार पर 50 से 60 शब्दों में विज्ञापन तैयार कीजिए आयुर्वेदिक केस्टेल कंपनी द्वारा केस तेल का विज्ञापन तैयार कीजिए विज्ञापन लेखन में मूल्य कंपनी का नाम गुणवत्ता विशेषताए आदि का प्रयोग होना आवश्यक है प्रश्न क्रमांक पांच ई निबंध लेखन निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर अस्सी से सौ शब्दों में निबंध लेखन कीजिए एक मेरा प्रिय खेल दो यदि मैं पंछी होता तीन पेड़ की आत्मकथा किन्हीं एक विषय पर निबंध लेखन करना आवश्यक है विद्यार्थी मित्रांनो हा पेपर केवळ सरावासाठी दिला आहे दिलेला हा पेपर पॅटर्न काळजीपूर्वक पहा याच पेपर पॅटर्ननुसार पेपर येण्याची शक्यता आहे म्हणून या पेपरचा चांगला सराव करा असेच नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी व्हिडिओला लाईक करा शेअर करा आणि जर सबस्क्राईब केले नसेल तर सबस्क्राईब करा धन्यवाद